हाय गाइस, वेलकम टू द इवेंट से। और अभी ये वीडियो है हम हमारे गांव में आ चुके हैं एक्चुअली। तो उसके जो भी हमारे एनिमल्स हैं उनका वीडियो है। मैं सोचा कि मैं इनको ऐसे बताते हुए करूं, पर मेरे को लगा कि म्यूजिक डालते हैं, थोड़ा इंटरेस्ट आएगा, तो इसलिए मैंने म्यूजिक डाला है। तो अब उसके साथ सुनिए। मैं आपको अपनी जानवर एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो तीन डॉग्स हैं, जिसमें सबसे बड़ा है दो तो जर्मन शेफर्ड है और एक लैब्राडोर पोमेरेनियन का मिक्स है। जो बड़ा वाला जर्मन शेफर्ड है उसका नाम टाइगर है, वो 4 इयर्स ओल्ड है। और जो छोटा वाला जर्मन शेफर्ड है वो शेरू है और वो 11 मंथ्स ओल्ड है। अभी वो ग्रोइंग जर्मन शेफर्ड है, इसलिए वो एकदम टाइगर जैसा नहीं हुआ है। और जो तीसरा डॉग है उसका नाम है टॉमी, वो 15 इयर्स ओल्ड है। काफ़ी अच्छा डॉग है वो, और वो दोनों ट्रेंड है। तो फिर जो हमारी गायें हैं, तो वो गायें लगभग 100 हैं। और अमूल में रिकॉर्ड भी है कि हमने सबसे ज़्यादा, राजस्थान में सबसे ज़्यादा अमूल को दूध प्रोवाइड किया है। तो उसके लिए 100 गायें हैं। और जो घोड़ियाँ हैं उनके पास मैं नहीं गया, मैं सोचा कि मैं किसी बड़े से वो जो वीडियो बनाता हूँ, तो मैंने उस बड़े से बनाया है। मैं पास में था पर मैंने सोचा कि बड़े से बनाता तो अच्छा लगेगा। तो आप वीडियो एंजॉय कीजिए। और एक ऊँट भी है, उसका भी वीडियो कीजिए।
इधर देख।